देख लो, मेरे हाथ में मेरे हैं और इनके हाथ में इनके हैं। देखो यार, पावर का ऐसा मुझे कोई डिफरेंस फील नहीं हो रहा है। भाई दादा अभी भी WD-40 मार रहे हैं इसमें। थोड़ा सा एक नेगेटिव लगता है मुझे एट टाइम्स कि बहुत ज़्यादा हाईलाइट होने का चक्कर है ज़्यादा। आजकल जैसे करोल बाग में कुछ वीडियोस वायरल हो रही है, आप लोगों को ये देखो मैं तो मतलब फैन ही हो गया इस बाइक का। खरीद लूँ क्या GT? आर दी आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट लीगल और इलीगल? AW103 वाला जो हमने व्लॉग अपलोड किया था अपने चैनल पे, वो मैंने कहा था कि मेरी एग्जॉस्ट हंट का आखिरी व्लॉग होगा और उसके बाद ही मैंने AW102 अपनी बाइक में इंस्टॉल करा लिया। बट जब आपके पास सवाल आते हैं तो उन सवालों का जवाब देना तो बनता ही है मेरे दोस्त। सो हेलो जी, गुड मॉर्निंग एंड अ सॉलिड सैल्यूट टू ऑल द मेंबर्स ऑफ माय स्क्वाड RRR। जहाँ भी हो जैसे भाई हमारी ग्रीटिंग्स को एक्सेप्ट कर लेना। आज का व्लॉग स्टार्ट करने से पहले हम अपने शाउट आउट की प्रथा को जारी रखेंगे। आज का जो शाउट आउट है वो जाएगा आदित्य भाई को, जो कि बरेली से हैं और उन्होंने अभी रिसेंटली क्रोम GT लिया है, जो कि काफ़ी अच्छी लग रही है और काफ़ी लोगों की डिमांड भी होती है कि भाई हम क्रोम कलर की GT लें। एक ड्रीम होता है, आपका ड्रीम पूरा हुआ भाई, कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू एंड राइड सेफ करना अपनी बाइक को और जल्द ही हम साथ में भी राइड करेंगे। सो यार, मैंने आपको बताया कि A103 वाला व्लॉग जो था मेरी एग्जॉस्ट हंट का आखिरी व्लॉग था। मुझे AW103 काफ़ी ज़्यादा पसंद था, बट कुछ रीज़न्स के कारण मुझे A102 इंस्टॉल करवाना पड़ा अपनी बाइक में। वो क्या रीज़न्स हैं, क्या क्वेश्चंस हैं, चलते हैं बताते हैं आपको, जवाब भी देते हैं। हमारे दादा वेट कर रहे हैं जिनके पास आज सारे फैक्ट्स हैं। फैक्ट्स वाला बंदा है भाई वो। चलो भाई चलते हैं, काफ़ी देर से मुझे बुला रहे हैं, चलते हैं चलो। सो भाई आपके सामने ये रहा आपका ग्रेमॉन। काफ़ी दिन से आप लोग कह रहे थे कि भाई ग्रेमॉन दिखाओ, ग्रेमॉन दिखाओ, ग्रेमॉन के व्लॉग्स क्यों नहीं आ रहे। तो सब कुछ सही सलामत है। रीज़न ये है कि भाई बारिश चल रही थी ना, तो उसकी वजह से मैं थोड़ा अवॉइड करता हूँ बारिश में बाइक को राइड करना। उसका रीज़न ये है कि भाई देखो, ब्लैक इंजन है आपके सामने और ब्लैक इंजन पे स्पॉट्स लग जाते हैं, बहुत बुरे से लगते हैं। साथ ही साथ आपके पीछे एक और बीच खड़ा है, ये है हमारे फेमस दादा का, जो कि आज कच्चे में आए हुए हैं। कच्चे में क्यों आए हो भाई आज? बस थोड़ा सा मौसम बढ़िया है तो सोचा जीन्स बहुत पहन लिया ना यार। भाई बहाने हैं ये, हवा ले रहे हो तुम? हवा एकदम नीचे से हवा ले रहे हो। सब कुछ स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा कि दादा भी अपने चैनल पे काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और अगर मेरे से ज़्यादा फैक्ट्स आप देखना चाहो तो इनके चैनल पे जाके देख सकते हो। गाइस डू वॉच एडवेंचर्स विद अभिषेक, इट्स माय चैनल, डू लाइक एंड सब्सक्राइब, वॉच वीडियोस। बिल्कुल बिल्कुल। बाकी ओवर टू यू ऋषभ। तो भाई आप लोगों के सामने दोनों बीच खड़े हैं जो कि AW से इंस्पायर्ड हैं। दोनों में AW के एग्जॉस्ट लगे हुए हैं। इनकी बाइक में जो एग्जॉस्ट लगा हुआ है हमने इसका ही शूट किया था और ये AW103 है, जबकि अपनी बाइक में ब्लैक कलर का AW102 लगा हुआ है। इन सब के डिटेल्स मैं आप लोगों के सामने अभी लाता हूँ, बट कुछ छोटे से पॉइंट्स हैं जो कि मैं क्लियर आउट करना चाहूँगा, जो कि बहुत ही ज़्यादा आप लोग पूछते हो। पहला सवाल तो ये है कि भाई आर दी आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट लीगल और इलीगल? सो भाई जितने भी एग्जॉस्ट हैं, स्टॉक एग्जॉस्ट को छोड़ के सारे इलीगल होते हैं। आपके चालान कट सकते हैं और आपको बहुत ही मतलब समझदारी से अपनी बाइक में एग्जॉस्ट इंस्टॉल कराने हैं और जो लोग चालान करते हैं उनके सामने बहुत ही समझदारी से अपनी बाइक को चलाना है। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? दूसरा जो क्वेश्चन, कॉमन क्वेश्चन है, वो ये है कि भाई क्या इन एग्जॉस्ट के इंजन पे इम्पैक्ट पड़ते हैं? बिल्कुल पड़ते हैं यार। अगर आप मतलब अननेसेसरी किसी चीज़ को रेफ करोगे, ज़्यादा इंजन को परेशान करोगे। यार देखो, आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट इंस्टॉल करने का मेन रीज़न यही होता है कि लोगों को आवाज़ चाहिए और उस आवाज़ को बढ़ाने के लिए आप लोग दिखाने के लिए बेसिकली क्या करते हो कि भाई रेफ करते हो, जिससे इंजन पे काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। तो रेफ कम करोगे तो लॉन्ग टर्म तक आपका एग्जॉस्ट वैलिड हो जाएगा। अब क्या है कि भाई आजकल मार्केट में बहुत सस्ते एग्जॉस्ट भी आ रहे हैं जो कि कोई ब्रांड नहीं है। अब समझो रेड रूस्टर की बात करें, हम AW की बात करें, गुड सेवक की बात करें, तो ये सारे ब्रांड हैं, इस पे आप रिलाई कर सकते हो। बट आजकल जैसे करोल बाग में कुछ वीडियोस वायरल हो रही हैं, दिल्ली में हम रहते हैं तो दिल्ली में भाई करोल बाग की वीडियोस तो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है इस समय। तो वो जो एग्जॉस्ट आ रहे हैं वो लोकल ब्रांड के एग्जॉस्ट है और उनसे जितना इम्पैक्ट इंजन पे पड़ेगा भाई आप लोग समझ ही सकते हो। तो आई वुड सजेस्ट यू गाइस कि उन एग्जॉस्ट की तरफ मत जाओ, आप एक अच्छे ब्रांड की तरफ जाओ। अब हम अपने टॉपिक पे आ जाते हैं आज के। भाई आज हम दोनों की बाइक में कंपैरिजन होने वाला है एग्जॉस्ट नोट का, क्योंकि मुझसे जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भाई एग्जॉस्ट इंस्टॉल करें या ना इंस्टॉल करें, उसके बाद कि भाई आपने A103 क्यों नहीं इंस्टॉल कराया अपनी बाइक में, और उसका जवाब देंगे। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? तो बेसिकली ये जो 103 है, तो इसका थोड़ा सा मेरे हिसाब से ग्रंट ज़्यादा है। बिल्कुल बिल्कुल। थोड़ा सा लाउड की तरफ है, मतलब बेस ही है बट लाउड की तरफ है।
सो ये थोड़ा सा एक नेगेटिव लगता है मुझे एट टाइम्स कि बहुत ज़्यादा हाईलाइट होने का चक्कर है ज़्यादा। प्लस इसमें जो है ना भाई डीवी किलर्स है, डीवी किलर्स अभी हम आपको सारी एग्जॉस्ट नोट भी चेक कराएंगे दोनों एग्जॉस्ट की। तो डीवी किलर्स होने के कारण भाई आप लोग जैसे पुलिस के आगे पीछे होते हो, कहीं ना कहीं फंस जाते हो, तो डीवी किलर जो आपकी जो डीवी है ना उसकी साउंड की जो लेवल है उसको थोड़ा सा डाउन कर देता है, जिससे ऐसा लगता है कि हाँ भाई ये स्टॉक एग्जॉस्ट ही है। बाकी मैं आपको इनकी लुक्स के बारे में बताना चाहूँगा। इसकी थोड़ी सी लुक डिफरेंट है। आप देख सकते हो पीछे से ना ये ज़्यादा जाके खुल जाता है, जबकि मेरा 102 जो एग्जॉस्ट है उसकी लुक बिल्कुल स्टॉक एग्जॉस्ट की तरह ही आती है। कुछ लोग तो कहते हैं कि भाई आपने ना एग्जॉस्ट चेंज कराया ही नहीं है, आप स्टॉक एग्जॉस्ट में कुछ जुगाड़ करके चला रहे हो, बट नहीं ऐसा नहीं है। ये देखो आपके सामने ही है, पूरा AEW की पूरी ब्रांडिंग हो रखी है यहाँ पे। तो मेरी जो एग्जॉस्ट की जो लुक आती है थोड़ा स्टॉक एग्जॉस्ट के जैसी ही आती है। अब जल्दी से हम इसकी एग्जॉस्ट नोट चेक करते हैं। पहले डीवी किलर्स के साथ चेक करेंगे और उसके बाद आपको विदाउट डीवी किलर चेक करवाएंगे। पहले यार हम AEW 103 की एग्जॉस्ट नोट चेक करेंगे। भाई दादा ने बाइक को ना बहुत कातिल लुक्स दे रखी है, क्या क्या लगवा रखा है उसके बारे में एक डिटेल व्लॉग अगर आपको चाहिए तो हम ज़रूर लाएंगे, बट पहले आप इसकी एग्जॉस्ट नोट चेक करो। अभी डीवी किलर्स लगे, इसको पुश स्टार्ट दे दो भाई। ओके डन। सो आपने फ़र्क देख ही लिया होगा, डीवी किलर्स के साथ ऑलमोस्ट सिमिलर आवाज़ है, बट 103 जो कि नया वर्जन आया है AEW की तरफ से, उसमें थोड़ी सी आवाज़ ज़्यादा क्या कहते हो लाउड है ना। हाँ थोड़ी लाउड है। हाँ। डिफरेंस है। तो बस ये वाला जो सीन था हमने डीवी किलर्स के साथ आपको दिखा दिया। अब जल्दी से इसके डीवी किलर्स रिमूव करते हैं और आपको एग्जॉस्ट नोट चेक करवाते हैं विदाउट डीवी किलर्स। तो भाई ये वाली जो एल्की है ना, ये एग्जॉस्ट के साथ ही मिलती है आपको, और इसका जो नट होता है, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है भाई, उसको संभाल के रखना, क्योंकि इसके नट ना बहुत जल्दी गिर जाते हैं। जब आप इसको निकालोगे डीवी किलर को तो उसके नट स्पेशली संभाल के रखना, वो मिलते नहीं है बहुत आसानी से। तो अभी हम आपको इसको निकाल के दिखा देते हैं। वैसे नट यार संभाल के रखना, बहुत मतलब दोबारा कह रहा हूँ कि मिलते नहीं है, ईजिली रिमूव हो जाता है डीवी किलर बहुत। उनके डीवी किलर जो है ना वो फंस गए पता नहीं हो गए इन्होंने क्या किया डीवी किलर के साथ, वो फंस गए। क्या सीन है, वाह क्या सीन है भाई देख लो, मेरे हाथ में मेरे हैं और इनके हाथ में इनके हैं। क्या है भाई ये शान है भाई, देख रहे हो तुम मेहनत। देखो क्या है कि देखो मेरे इजीली रिमूव हो गए। ये AC में रहने वाला डीवी किलर और ये फैन वाला डीवी किलर, ये सड़क पे रहने वाला डीवी किलर। सो भाई देखो क्या है कि मैं नॉर्मली रिमूव करते रहता हूँ अपने डीवी किलर्स, और मेरा जो एग्जॉस्ट है वो स्टेनलेस स्टील का है। अंदर का आप देख लो बिल्कुल ही मतलब कुछ भी दिक्कत नहीं आई है, कुछ भी जंक नहीं खाया। जबकि दादा के साथ ना सीन गलत हो गया था, सीन कुछ ऐसा हो गया था कि भाई इनके जरा अंदर का दिखा दे आपका। देखिए क्या हो चुका है अंदर भाई। ये ऑफ रोडिंग है, ऑफ रोडिंग नहीं है भाई, ये जंक है ये भाई। ये देख, ये वो है भाई रॉ। अब तुम कुछ भी बोल लो, ये देखो सारा ना ये जंग खा चुका है। See, this is the difference between तुम्हारा वाला एग्जॉस्ट एंड मेरा वाला एग्जॉस्ट। 103 माइल्ड स्टील एंड स्टेनलेस स्टील। क्योंकि माइल्ड स्टील है तो इसमें देखो यार जंग लग गया। इफ यू आर स्पेंडिंग मोर देन 15,000 सो मेक श्योर थोड़ा सा एक्स्ट्रा लगा के ना बिल्कुल अच्छा लो। और ये देखो ना, देखो आपको जंग इसके ना ऊपर भी दिख जाएगा, इसकी जो छोटी छोटी परतें हैं ना, ये देखो भाई। तो इसकी वजह से ना इनका जो डीवी किलर है फंस गया था। तो भाई दादा अभी भी WD-40 मार रहे हैं इसमें जंग को हटाने के लिए। अब हम आपको जल्दी से चेकआउट कराते हैं क्या भाई एग्जॉस्ट नोट विदाउट डीवी किलर दोनों बाइक्स की। अब देखो भाई ये जो हमारा RPM है ना वो है कुछ 1 से 2 के बीच में, मतलब 1500 के आसपास का RPM मान लेते हैं। उसमें जो एग्जॉस्ट नोट आ रही है ना वो ये आ रही है, जो कि इतनी ज़्यादा लाउड नहीं है। अब हम इसको थोड़ा सा रैप करेंगे। चलो भाई रैप कर दो। ओ भाई करो करो करो। सो ठीक है भाई, थैंक यू। तो भी आपने देखा कि भाई कैसी लगी आवाज़ आपको। भाई बहुत ज़्यादा बेस है इसमें और लाउडनेस भी ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू 102 जो कि हम आपको दिखाने वाले हैं। तो भाई RPM चेक कर लो, मेरा भी RPM ऑलमोस्ट 1 से 2 के बीच में, वही 1200, 1300, 1400, 1500। और उसमें जो इसकी नोट आ रही है ना वो बहुत ही सूदिंग सी है, प्लस भाई लाउड नहीं है। अब इसको हम रैप करेंगे।
चेकआउट कर ली दोनों की एग्जॉस्ट नोट, वो भी खड़ी बाइक में। हमने आपको छोटे आरपीएम पे भी दिखा दी और बड़े आरपीएम पे भी दिखा दी, तो ज़्यादा डिटेल्स भाई बताएंगे आपको तो बेटर। सो मेरे को जो लाउडनेस है, बेस लाउड, वो मुझे इस वाले में लगा, इंटरसेप्टर वाले में लगा। आपके वाले में थोड़ा साउंड थोड़ा सा कम है, स्मूथ है, सूदिंग है एंड प्लीजिंग टू द ईयर्स है, इवन डीबी किलर के बाद। आप लोग कहते हो कि तुमने 102 क्यों लगवाया भाई, वो बेसिक रीज़न उसका यही था कि भाई मेरे को सूदिंग साउंड चाहिए थी, और ये जो साउंड होती है मेरे हिसाब से इनफ होती है। अगर आप लॉन्ग राइड्स पे जाते हैं तो आपके कानों में आवाज़ लगती है, जब आप हेलमेट पहनते हैं ना तो भाई एक फ्रस्ट्रेशन सी रहती है जो ज़्यादा लाउड बाइक्स होती हैं। सही बात है। उनके लिए तो मैंने यही रीज़न चूज़ किया कि भाई मेरे को जैसे लॉन्ग राइड्स पे जाना है तो ये जो आवाज़ आएगी इसकी 102 की सूदिंग होती है। मैंने अभी लॉन्ग राइड भी करी है, उसमें आप लोगों को दिख ही गया होगा, अगर नहीं चेक किया तो वाले व्लॉग आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। इसको राइड करते हैं, दोनों बाइक्स को थोड़ा थोड़ा राइड कर लेंगे, बाकी तो ज़्यादा राइड नहीं करेंगे क्योंकि कीचड़ बहुत ज़्यादा हो रही है और इंजन वगैरह भाई ख़राब हो जाएगा। उससे आपको ये पता लग जाएगा कि लोग आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट इंस्टॉल क्यों कराते हैं अपनी बाइक्स में। चलो भाई, सब हम दादा की सुपर सेप्टर यानी इंटरसेप्टर 650 राइड करेंगे जिसमें 103 इंस्टॉल्ड है, और दादा राइड करेंगे हमारी ग्रेमॉन, हमारी GT को। सो भाई आप मेरे ग्रेमॉन की आवाज़ सुन ही रहे हो पीछे से। 102 में एक सूदिंग सा इफेक्ट आता है जो कि 103 में नहीं है, थोड़ा लाउड है 103। अभी मैंने दादा की इंटरसेप्टर को रेव नहीं किया है, अब करा है। वो देख रहे हो, मतलब एक ऐसा लगता है कि गोली सी चल गई है, और वो गोली बड़ी सूदिंग सी लगती है मुझे। अरे भैया कहाँ से लेके आ रहे हो आप? बहुत बढ़िया भाई। इन रोड्स पे ना दिक्कत यही है, लोग कहीं से भी ना कहीं भी मोड़ के ले आते हैं, तो भाई पावर की कोई मुझे ऐसा डिफरेंस नहीं फील हो रहा है। अरे वाह, अरे वाह, ये तो हमारी GT के साथ मज़े ले रहे हैं दादा। देखो यार, पावर का ऐसा मुझे कोई डिफरेंस फील नहीं हो रहा है। लोग कहते हैं कि 102 लगवाने के बाद पावर ड्रॉप ज़्यादा आता है या कम आता है, या 103 में पावर पिकअप जो है ज़्यादा मिलता है, बट दोनों में पिकअप मुझे सिमिलर सा लग रहा है। तो पावर के मामले में दोनों एग्जॉस्ट एक जैसे ही हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे राइट में देख के चलना पड़ रहा है भाई, बार बार ये गाड़ी वाले लेके आ रहे हैं ना, छोटा हाथी जिनको बोलते हैं उनको। तो भाई अपनी GT यार क्लास लगती है चलते हुए यार सामने से। यार मैं तो मतलब फ़ैन ही हो गया इस बाइक का, खरीद लूँ क्या GT खरीदनी पड़ेगी भाई, और वो भी एपेक्स ग्रे कलर की। एक जो फैक्टर मुझे समझ आ रहा है दोनों बाइक के एग्जॉस्ट में डिफरेंस में, वो ये है कि यार AEW 102 जो कि है अपनी बाइक में इंस्टॉल्ड, उसमें क्रैकल्स काफ़ी मतलब आपको बहुत फ्रीक्वेंटली सुनने को मिल जाएंगे, जबकि 103 में क्रैकल्स अभी जितना चला है मैंने उसमें बहुत कम सुनने को मिले, जबकि मेरी बाइक बार बार पट मार रही है। क्रैकल्स आर नॉट गुड फॉर इंजन। कह सकते हो कि भाई जो क्रैकलिंग साउंड आता है वो इंजन पे मतलब इफेक्ट करता है, बट अगर कोड 6 की ट्यूनिंग करा लो वो वाला ज़्यादा इम्पैक्ट करेगा। ये नेचुरल क्रैकल्स हैं, मेरे जो स्टॉक एग्जॉस्ट थे उसमें भी ये वाले क्रैकल्स आते थे, मैंने कोई ट्यूनिंग वगैरह नहीं कराई है। अभी मैं अपनी बाइक पे चलाऊँगा तो आपको एक बारी उसकी नोट वगैरह सुना दूँगा दोबारा से। मस्त है भाई, परफॉर्मेंस वाइज ना इन्होंने अपनी बाइक को काफ़ी सही बना रखा है। फिर से भाई बंदा रॉन्ग साइड पे आ गया। ये लोग आज हमें बाइक ना चलाने नहीं देंगे, हम भी अपनी लिमिट्स में चला रहे हैं भाई, क्योंकि ये वन वे तो नहीं था आज तक, पता नहीं कैसे इन लोगों ने वन वे बना दिया है। बाकी यार देखो, मेरा मानना यही है कि अगर आप एग्जॉस्ट चेंज के लिए जाते हैं, गो फॉर अ सूदिंग एग्जॉस्ट, क्योंकि यार लॉन्ग राइड्स पे जब आप लोग जाओगे GT इंटरसेप्टर को लेके, तो अल्टीमेटली जैसे मैंने पहले ही बताया आपके कानों पे इफेक्ट करती है वो वॉइस। और ये दोनों एग्जॉस्ट की जो नोट है ना इस समय बहुत प्यारी है। 103 भी मुझे अच्छा लगा था, बट उस समय क्या हुआ कि यार 103 ना स्टेनलेस स्टील में अवेलेबल नहीं था। इन लोगों ने जब मैंने खरीद लिया उसके बाद लॉन्च किया, तो 102 मैंने इसलिए स्टेनलेस स्टील में ले लिया, एंड इट्स अ वेरी गुड ऑप्शन। आपके सामने लुक्स के मामले में भाई स्लीक लुक आ रही है, और परफॉर्मेंस तो आपके सामने दे ही रहा है। अरे 103 भी क्रैकल्स मार रहा है, वही मैं बता रहा था क्रैकल्स के बारे में। बट 102 में जो क्रैकलिंग साउंड है ना वो ज़्यादा आपको मिलेगा, क्रैकल्स बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट टाइम पे आपको मिल जाएंगे, जबकि 103 में थोड़ा सा अगर आप रेफ को नीचे करेंगे ना तो उस समय आपको क्रैकलिंग साउंड मिल जाएगा। अब क्या करते हैं, हम अपनी GT को वापस लेते हैं दादा से, क्योंकि मुझे ना अपनी GT ना चलाने का बहुत मन कर रहा है भाई। मस्त चल रही है भाई आपकी बाइक। डिफरेंस मैन, हेल लॉट ऑफ डिफरेंस, मतलब फील होता है। दो देखो स्पेक सेम है, हाँ, बट उसमें ना एक रेस बाइक का फील आता है। मींस इट यू नो
बहुत खींचने का मन करता है इसका ना। नहीं है, इंटरसेप्टर में फील नहीं है। नहीं, आपकी बाइक अच्छी चल रही है, मतलब मस्त चल रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। थोड़ा सा बस वही है कि यार आपकी जो लॉन्ग रूट्स में आपको मज़ा आएगा चलाने में। हाँ बट उसमें अगर आपको वो करना है ना, अगर आप स्पीड एंथुसियास्ट हो हाँ। तो GT इज नो डाउट द विनर। चलो भैया, ग्रे मॉन कैसे हो आप? बहुत सही लग रहे थे आप, हम जब आपको देख रहे थे दूर से। अब हम भी राइड कर लेते हैं आपको दोबारा से। मैं भी गाइस काफ़ी दिन बाद ना DB किलर्स हटा के राइड कर रहा हूँ। देखो भाई, क्रैकल्स अभी से ही आने शुरू हो गए हैं। थोड़ा सा क्या है कि यार आप लोगों को ये देखो, ये जो थे ना, ये क्रैकल्स बड़े सही थे भाई। सो एट दी एंड भाई अपनी GT अपने पास आ गई है। आपको डिफरेंस भी ऑलमोस्ट क्लियर हो गया होगा। अब भाई देखो फिर से आगे यार, यहाँ पे तो क्या ही हो रहा है, समझ से बाहर है ब्रो। ऑन द होल यही बताना चाहूँगा आपको, अगर आप 102 और 103 में कंपैरिजन करें और आपने डिसाइड कर लिया कि AW के साथ ही जाना है आपको, जो कि मैं समझता हूँ कि एक बहुत अच्छा एग्जॉस्ट है आज के सिनेरियो के अकॉर्डिंग। रेड रूस्टर और गुरसेवक भी ट्रेंडिंग एग्जॉस्ट हैं, बट यार वही वाली बात आती है कि बहुत ज़्यादा लाउड है। और जैसा कि अभी हम सोसाइटी में एंटर करके आए हैं तो हमें फील हो रहा था बीइंग रिस्पेक्टिव सिटीजन्स ऑफ द सोसाइटी कि यार हमें इतना ज़्यादा लाउड नहीं जाना चाहिए। तो हम लोगों ने यही डिसाइड किया है कि यार हम DB किलर्स के साथ ही चलाएंगे थोड़ी देर के लिए। और आपको भी यही सजेस्ट करूँगा कि इन एग्जॉस्ट के लिए जाओ, मतलब पर्सनल चॉइस है, देखो पूरी आपकी खुद की चॉइस है। बट अगर एक सूदिंग एक्सपीरियंस चाहते हो तो यू कैन गो फॉर AW 102, और सूदिंग के साथ साथ अगर थोड़ा सा लाउडनेस भी चाहते हो तो 103 की तरफ जाएंगे। ठीक है यार, होपफुली आपको आज थिंग्स क्लियर आउट हो गई होंगी और जल्दी हम कुछ और भी। गाइस वन मोर थिंग, प्लीज सब्सक्राइब टू इस चैनल। अरे ठीक है, बहुत डाउन टू अर्थ बंदा है। आई नो हिम सिंस स्कूल, सो प्लीज सब्सक्राइब इस चैनल एंड थोड़ा बहुत मेरा भी कर लेना। एडवेंचर विद अभिषेक इज माय चैनल नेम, डू चेक इट आउट भाई। Yes. जरूर चेक करना। Love you. Peace. आएगा ये वाला व्लॉग भी आएगा इनके चैनल पे भी। सो ठीक है, हम अब आगे भी कुछ ऐसे प्लान करते रहेंगे क्योंकि बारिशों का सीज़न जो है ना वो ख़त्म हो गया और मौसम धीरे धीरे खुल जाएगा। खैर अभी गर्मी तो बहुत ज़्यादा ही है, बट राइड करेंगे और उसके व्लॉग्स आपको ज़रूर दिखाएंगे। कुछ नई चीज़ें भी सोची हैं, दिमाग में लाई हैं, वो चीज़ें भी लाएंगे। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में कुछ नए एडवेंचर के साथ। टिल देन टेक केयर, टाटा बाय बाय एंड लव यू ऑल।